अभी है लगभग 3 इंच का डिफरेंस है। इस साइड घुमाओ। ठीक है, पहले कितनी घूमती थी? पहले तो बहुत कम घूमती थी सर, यहाँ तक आती थी, यहाँ तक आती थी बस, है ना। और अब हम चलाएं, अभी 3 इंच का डिफरेंस रह गया। पहले सिर्फ यहाँ तक रहता था, यही प्रॉब्लम होती थी, दर्द रहता था ना। तो ये सारा तो आपका काफ़ी अच्छा हो गया, थोड़ा बैक आपका टाइट रह गया है ना।